लगता है यार इसे भी शोरूम में जाना पड़ेगा। कल तक तो अच्छी खासी थी, क्या हो गया मेरी बाइक को। गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस देखिए पहुंच चुके। तो गाइस देखिए फाइनली हमारा सीट कवर बन चुका है। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। अचानक लगता है यार इसे भी शोरूम में जाना पड़ेगा। कल तक तो अच्छी खासी थी, क्या हो गया मेरी बाइक को। गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लड्डूकांत ब्लॉग। तो गाइज आज मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की सर्विस कराने। पता नहीं क्या हो गया मेरी बाइक को, अचानक स्टार्ट भी नहीं हो पा रही है। तो देखिए मैं जा रहा हूँ शोरूम पे, बजाज शोरूम पे, और वहाँ इसकी सर्विसिंग कराता हूँ, फिर आपको दिखाऊंगा बाइक। तो चलते हैं गाइज। तो गाइज देखिए मेरी बाइक कुछ इस टाइप की हो चुकी है आजकल, और इसकी सर्विसिंग कराना बहुत ज़रूरी हो चुका है। तो मैं जा रहा हूँ आज सर्विस कराने बाइक की। देखिए तो गाइज देखिए यह है बागेश्वर का बजाज शोरूम, और यहीं पर से मैंने बाइक परचेज भी की थी, और मैं हमेशा यहीं सर्विस करता हूं, तो आज भी यहीं सर्विस करा रहा हूं। तो गाइस देखिए मैं पहुंच चुका हूं शोरूम पे, और यहाँ पर मेरी बाइक की सर्विसिंग स्टार्ट हो गई है। देखिए क्यों खड़ी ही रहती है, तभी तो हो रही दिक्कत। तो गाइस देखिए बाइक की सर्विसिंग हमारी हो चुकी है स्टार्ट। तो गाइस देखिए बाइक की सर्विसिंग का काम शुरू हो गया है। अभी बैटरी निकाली जा रही है क्योंकि वो डिस्चार्ज हो गया है, उसे चार्ज किया जाना है, और इंजन ऑयल निकाल दिया गया है। ये देखिए बजाज शोरूम, यहाँ पर नई नई बाइक आई हैं अभी। तो गाइस देखिए बाइक की सर्विसिंग का काम चालू हो चुका है, और देखिए पुराना इंजन ऑयल निकाल दिया गया है। काफ़ी जल चुका था इंजन ऑयल, काफ़ी समय से मैंने बाइक की सर्विस नहीं करा पाया था, तो आज करा रहा हूँ। तो गाइस देखिए इसमें ब्रेक भी कम आ रहे थे, शायद इसके पिछले ब्रेक शू घिसे हों। तो इसको चेक करने के लिए मिस्त्री द्वारा पीछे का टायर खोला जा रहा है, और अभी जाँच की जाएगी कि ब्रेक शू घिसे हैं या नहीं है, या कोई और फॉल्ट है। तो इन सबको चेक करने के लिए पीछे का टायर खोलना बहुत ज़रूरी है, तो मिस्त्री वही कर रहा है अभी। तो गाइस देखिए इंजन ऑयल की स्थिति। इंजन ऑयल हमारा काफ़ी जल चुका है, काला हो चुका है पूरा, और ये देखिए इसकी चैन में भी काफ़ी जंग लग चुका है।
तो गाइस देखिए ये है इंजन ऑयल 1.5 लीटर का। अब ये पुराना इंजन ऑयल निकाल दिया गया है और नया इंजन ऑयल पड़ेगा मेरी बाइक पे। अब बजाज डिस्कवर DTSI नाम से ही इंजन ऑयल आने लग गया है। तो गाइस गुड आफ्टरनून हो चुका है आप, और मैं आगे बाइक दे आया था शोरूम पे, तो अब लेने जा रहे हैं गुन्नौर में। हम पैदल जा रहे हैं, पैदल जा रहे हैं। ऑटो में हम नरेंद्र पैलेस के आसपास हैं और अभी हम अपनी बाइक लाएंगे, शोरूम पे जाएंगे और मिलते हैं शोरूम पे। तो गाइस देखिए हमारी बाइक हो चुकी है रेडी, और ये देखिए हमारा बिल आ चुका है, 900 का बिल आया हमारा। और अभी हमने सीट कवर बनाना है, सीट कवर बनाने जा रहे हैं। अब हम शोरूम से निकलते हैं और ये देखिए शोरूम। तो गाइस देखिए हमारी डिस्कवर हो चुकी है रेडी, और अब हम जा रहे हैं सीट कवर बनाने के लिए। अब जा रहे हैं गुन्नौर में सीट कवर बनाने के लिए। तो देखिए अभी दिखाते हैं आपको। तो बाय। गाइस देखिए फाइनली हमारा सीट कवर बन चुका है, और मेरी डिस्कवर बाइक देखिए चमक चुकी है। तेरी दुनिया में। तो गाइस देखिए हमारी बाइक की सर्विसिंग हो चुकी है पूरी, और अब हम लोग जा रहे हैं घर को। और देखिए हल्की बूंदाबांदी भी होने लगी है, और बारिश, उन्होंने मुझे छाता उड़ाई है और हम छाता उड़ के जा रहे हैं बारिश में। पर कहाँ बचा जाता है छाते पे, देखते हमारी लोकेशन। और मुँह के आगे को लगा रखा, और देखिए यहाँ से भी नज़ारे कुछ ऐसे बारिश के। तो गाइस देखिए हो चुकी है मेरी बाइक की सर्विस पूरी,
और अब मैं जा रहा हूँ घर को। तो गाइज आपको आज का ब्लॉग कैसा लगा, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं जल्दी एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद दोस्तों।